किया स्पोर्ट आज मिस फायर, तो किया स्पोर्ट आज मिस फायर कर रही है। पेट्रोल है 1.6। तो अभी हम इसका कंप्रेशन टेस्ट करेंगे और देखेंगे कि कंप्रेशन ठीक है। प्लग चेंज कर लिए, कॉइल चेंज कर ली, लेकिन मिस फायर नहीं जा रहा। तो अभी हम ये जो है कंप्रेशन मशीन हमारे पास, इससे हम कंप्रेशन टेस्ट करेंगे। प्लग निकालने के बाद हम ये जो है ना कंप्रेशन टेस्टर इधर रखेंगे। एक बंदा स्टार्ट करेगा, दूसरा हम इधर चेक करेंगे। तो हम पहले सिलेंडर में चेक करते हैं। दबा के, हाँ जी दबाया भाई। टेस्ट 1 अगेन। नंबर 2 गुड, नहीं गुड, दोबारा होने का दम सर। फुल दबाना है। हाँ जी चलो जी, ओके। नंबर 3, चलो गुड। नंबर 4, okay. Number 1 and number 4, no compression. अगेन No, 1 again. Okay. Test 4 again. चलो। Okay. So number 4 में compression नहीं है, तो इसका हेड ओपन करके ये प्रॉब्ली वॉल्व में प्रॉब्लम होगा या किसी और चीज़ में देखना पड़ेगा।